बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अपने चैनल कदूस सलाम रेसिपी में खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप अल्लाह ताला के फजल व करम से खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ नज़ला, ज़ुकाम, सीने की जकड़न, बलगम और फ्लू के लिए बेहद मुफीद कावा और सीरम। एक ही वीडियो में दो तरह की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। उम्मीद है कि आपको रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर पहले से सब्सक्राइबर हैं तो तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। आए रेसिपी शुरू करते हैं। तो ये देखिए माशाल्लाह, इसमें मैंने 1 टेबल स्पून लिया है गुलकंद का। पत्तियों से जो गुलाब की पंखड़ी से बनता है वो वाली गुलकंद बाज़ार से हकीम की शॉप से इजीली मिल सकती है। इसको मैंने हाथों की मदद से अच्छी तरह मिक्स किया और ये देखें माशाल्लाह, मिक्स करने के बाद इसको इकट्ठा कर लेंगे हम। यहाँ मेरे पास है बनक्शा, ये हकीम की दुकान से इजीली मिल जाता है। उसको बोलें कि बनक्शा दीजिए, बनक्शे के पत्ते और छोटी छोटी टहनियाँ हैं। और यहाँ मेरे पास 5 अदद उनाब है। ये देखें माशाल्लाह, इस तरह के उनाब होते हैं। ये भी पलसार की शॉप से मिलती है। इधर मेरे पास है 4 से 5 लेयर मेरे पास छोटी छोटी, ये देखिए टहनी नुमा होती हैं। ये है मलट्ठी के 4 से 5 छोटी छोटी लकड़ियाँ। अगर मोटा साइज़ हो इस तरह का तो आप इस तरह इसको कूट लें। मेरे पास बारीक मैंने चुन के लिए हैं, ये ऐसे ही चलेगा। और ये गुलकंद जो मैंने ली है 1 टेबल स्पून डाल लें इसमें, क्योंकि गर्मियों के लिए तो 1 टेबल स्पून चलता है। सर्दियों में ज़्यादा बनाना हो, सेव करना हो तो वो साथ साथ सेव करने की भी रेसिपी दूँगी। और साथ साथ क्या करेंगे हम, एक फ़ौरन बनाया और फ़ौरन पीने के लिए भी रेसिपी दूँगी। एक ही वीडियो में 2 तरह की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। और इधर मेरे पास है सौंफ 2 टेबल स्पून। ये गुलकंद की रेसिपी मेरे चैनल पे मौजूद है। घर की पत्तियों से, गुलाब के पत्तों से मैंने बनाई है, बहुत ही मज़ेदार और फ्रेश बनती है। और यहाँ मैंने 1 टेबल स्पून मिक्स करने के बाद ये देखें माशाल्लाह इधर रख लिया। अब हम इनको तैयार करते हैं। वो कैसे करेंगे, सर्दियों में धुंध हो, स्मोक हो, सर्दी ज़्यादा हो, सीने में जकड़न हो, बलगम हो, नज़ला, ज़ुकाम और फ्लू ज़्यादा बेहतर रहे, उसके लिए बेहद मुफीद रेसिपी है। इसको बना के बच्चों के लिए सिरप भी बना सकते हैं, आप इसका कहवा भी बना सकते हैं। तो चलें शुरू करते हैं। अब यहाँ मैंने एक ले लिया सास पैन, उसमें डालूंगी मैं 2 लीटर पानी। 2 लीटर पानी डाल दिया मैंने एक पैन में, देचके में, कढ़ाई में, जो भी आपके पास अवेलेबल बर्तन हो उसमें बनाएं। और इसमें जाएंगे गुलकंद, बनक्शे के पत्ते, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथ ही मिक्स की हुई गुलकंद डालेंगे। गुलकंद घर पे फ्रेश बनाएं। मेरे चैनल पे गुलकंद की रेसिपी मैंने दी है, वो ज़रूर देखें और अभी से बना के लंबे अरसे तक सेव कर लें। 50 रुपये की पत्तियाँ हो तो यकीन करें इतनी ज़्यादा गुलकंद बन जाती है। और ये देखें उनाब, इधर जाएगी मलट्ठी। अगर मोटी हो तो आप इसको कूट के डालें। और साथ ही मैं डालूंगी इसके सौंफ। ये देखिए माशाल्लाह, इसमें हमने ना गुड़ अभी चीनी इस्तेमाल करनी है, ना गुड़, कोई शहद वगैरह इसमें भी इस्तेमाल नहीं करना। अभी इस स्टेज पे कहाँ आके करना है और कैसे करना है मैं साथ साथ शेयर करती जाऊंगी। चम्मच की मदद से हम इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। कम अज़ कम दरमियानी आंच पे रखें, मीडियम आंच पे रखें और इसको आधा घंटे के लिए पकाएं ताकि इस सारी जड़ी बूटियों का अर्क पानी के अंदर आ जाए। तो देखिए माशाल्लाह, बनक्शा, उनाब, सौंफ और इसके अंदर जो मैंने डाले हैं सारी जड़ी बूटियाँ अच्छी तरह पकने के बाद इसका कलर आपको मैं चेक करवा दूँ। ये देखिए माशाल्लाह, काफ़ी देर तक मैंने इसको पकाया, कम से कम 25 मिनट हो गया। मीडियम आंच पे मैंने इसको पकने के लिए रख दिया था। देखिए माशाल्लाह, इसका कलर देखिए बिल्कुल सारा असर पानी के अंदर आ गया। आगे वाला स्टेप शुरू करते हैं। इसको नीचे उतार के पहले तो हम छान लेते हैं। माशाल्लाह बनक्शा छान लिया और ये जो उसकी बूटियां थी वो अलहदा हो गई हैं। अब इसमें से असर हमने सारा निकाल लिया, इसको साइड पे करते हैं, ये ज़ाया हो गया है। अब मैंने एक अलहदा पैन ले लिया, उसमें डाल दिया 2 टेबल स्पून देसी घी। और देसी घी इसको हाई फ्लेम पे गर्म करेंगे ताकि काफ़ी हद तक गर्म होना चाहिए। गरम देखें माशाल्लाह घी काफ़ी हद तक हो गया। अब इसमें डालेंगे हम, जैसे चावलों को तड़का लगाते हैं इस तरह का हमें गरम घी चाहिए। इसमें डालेंगे हम ये जो हमने कहवा तैयार किया है। और ये देखें माशाल्लाह, अब यहाँ हमने ना चीनी इस्तेमाल करनी है, ना ही शक्कर, ना गुड़, ना शहद, क्योंकि हमने पहले इसमें गुलकंद डाली है। गुलकंद होती है मीठी, इसकी वजह से हमने इसको ऐसे ही तैयार करना है। ये देखें माशाल्लाह,
अब यहाँ हमने इसको पकाना नहीं, बस घी का तड़का लगाने के बाद अब हम डालेंगे कप में। और इसको पीना कैसे और कितने वक्त पीना है और कैसे इस्तेमाल करना है आगे जाके मैं बताती हूँ। इसको हम कप में डालते हैं, दूसरे तरीके से शरबत तैयार करते हैं कि वो बच्चों को नज़ला ज़ुकाम खांसी सीने की जकड़न बलगम के लिए बेहद मुफीद है। बच्चे ये पीना कहवा नहीं पसंद करते, बड़े इस तरह पी रहे हैं। बच्चों के लिए थोड़ा सा सीरम तैयार कर लेते हैं। अब दोबारा मैंने उस पैन में डाल दिया है ये वाला कहवा जो मैंने लैदा रखा था। हाफ मैंने देसी घी के तड़के के साथ तैयार किया। अब हाफ में बनाऊंगी इसका शरबत और सीरम कैसे पिएंगे वो बच्चे आसानी से 1 टेबल स्पून पिलाएँ सुबह या शाम। पानी के 2 घंटे फ्रीज करना है। ये देखिए माशाल्लाह चीनी जाएगी इसमें 1 कप। इसको मिक्स करके पकने के लिए छोड़ देते हैं। तीन से 4 मिनट हो गए मैं इसको पका रही हूँ। तो देखिए जैसे लग रहा है जैसे हमने कुछ चाशनी बनाई हो। अब ये देखिए माशाल्लाह, यहाँ मैं फ्लेम ऑफ कर दूँगी। इसमें ना हमने कोई लेमन का रस डालना है, ना ही टाटरी, और ना ही हम इसमें कोई और चीज़ ऐड करेंगे, क्योंकि गुलकंद का असर जो है इसमें वो ही मीठा काफ़ी होगा। चीनी इसमें डाल ली है। दूसरे जो पहले हमने पीने वाला शरबत बनाया है उसके लिए हमने चीनी किसी चीज़ का मीठा इस्तेमाल नहीं करना। ये देखिए माशाल्लाह, ये हमारा शरबत भी तैयार हो गया। बच्चों के लिए बड़ों के लिए बेहद मुफीद रेसिपी है। सर्दियों से बनाएं और सेव कर लें। सर्दियाँ भी इतनी अरूज पे नहीं आई, थोड़ी थोड़ी सर्दी शुरू होती है। ये चीज़ें बना के बच्चों बड़ों के लिए आप सेव कर लिया करें। दवाइयों से बचें, डॉक्टरों से बचें। हस्पताल ये घर में इस्तेमाल करने से वीरान हो जाएंगे। डॉक्टर तो परेशान हो जाएंगे, बीमारियाँ कहाँ चली। ये नज़ला ज़ुकाम, सीने की जकड़न, बलगम और फ्लू के लिए बेहद मुफीद रेसिपी है। ये देखें माशाल्लाह, थोड़ी देर इसको ठंडा कर लेते ताकि जो इसके ऊपर जाग है वो बैठ जाए। यहाँ मैंने फ्लेम ऑफ कर दी है। तो ये देखें माशाल्लाह, इस तरह का हमें शरबत चाहिए। अगर हम इसको ज़्यादा देर पकाएंगे तो ये चीनी बन के इकट्ठी हो जाएगी, फिर हमारा शरबत ख़राब हो सकता है। इसी तरह का हमें चाहिए। तो आइए डिश आउट करते हैं और सर्व करते हैं किस तरह हमने इसको पीना है, कितने टाइम पीना है और कितना ज़्यादा पीना है। तो सीरम जो हमने बनाया है वो ठंडा हो गया। एक प्लास्टिक की बोतल लें या शीशी लें या ऐसा कुछ जार लें जो इसके अंदर पानी ना जाए, उसको लें और अच्छी तरह वॉश करें, धूप लगा लें, ठंडा कर लें और पानी के बगैर होना चाहिए। अब इसमें भरेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें माशाल्लाह, 2 छोटी छोटी मैंने ले ली हैं। ये प्लास्टिक की शीशियाँ, शरबत वाली शीशियाँ। इसको बनाएं, इस तरह सेव करें। और जो हमने पहले बना के रखा था कावा तड़का देसी का, तो ये देखें माशाल्लाह। तो चलें जी माशाल्लाह, देखिए झटपट नक्शे की रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है। आपने रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है और मुझे फीडबैक देना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर पहले से सब्सक्राइब करें तो तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। जो कावा हमने बनाया देखिए माशाल्लाह, इसमें देसी घी डाला है। इसको देसी घी का तड़का लगाने के बाद आपने रात को सोने से 10 मिनट पहले पीना है और सो जाना है। सुबह उठेंगे तो आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा होगा। ये जो सिरप है ये इसमें देसी घी नहीं हमने शामिल किया। इसको क्या करना है, आपने 1 चम्मच लेना है भर के। बच्चों को स्कूल जाते वक्त आपने इस तरह पिला देना है। ये देखें माशाल्लाह, बच्चों के सीने की जितनी जकड़न, ज़ुकाम, नज़ला, फ्लू होगा वो बेहद आसानी से ख़त्म हो जाएगा। ये देखें माशाल्लाह, आपने रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी और मुझे फीडबैक देना है कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। चलती हूँ, दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।